अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं हंटर गाय। टुडे आई एम वेरी एक्साइटेड। आज हमें जो है ना घर से निकलते ही शिकार मिल गया है। तो आज दूसरी जो तो इससे ना करवा दें आपको, इससे ये हिल जाती है स्टेबल नहीं रहती, वजनी है। जी। चलो ठीक है, उससे करवा देंगे। ये जी आज हमने शिकार किया है। दिखाओ जी, दो डम है और दोनों को चेस्ट शॉट लगी है। ये पता नहीं चेस्ट में लगी होगी, इसे भी ब्लैक के लिए। और